कई लोगों में डाउट आ रहे थे कि सर सीपीटी है टाइपिंग है, क्या करें। आज सीपीटी हो चुका है, टाइपिंग भी हो चुकी है सीजीएल 2021 का। कल को फिर से टाइपिंग है। एक बात का सबसे पहले ध्यान रखना, हैंड का टाइम है, बिल्कुल भी बाइक है वो चला के ना जाए, हाथ सुनना पड़ने पाए। उससे पहले ही ग्लव्स पहन के रखें और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें फोर व्हीलर या पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे जाके आप एग्जामिनेशन सेंटर में पहुंचे। बिल्कुल हॉश पॉश नहीं होना है, 27 की स्पीड है, कोई बड़ी बात नहीं है। जाके अपना कीबोर्ड चेक कर लें, सारे बटन चल रहे हैं नहीं चल रहे हैं। अगर नहीं चल रहे तो पहले उसे बदल लें, फिर उसके बाद वो बदलते नहीं है। सीपीटी और एक्सेल में ध्यान रखना, सीपीटी में जो एक्सेल और पावर पॉइंट आ रहा है कुछ भी नया नहीं आ रहा है। एक्सेल में इंक्रीज करने का और डिक्रीज करने का बस अलग अलग कॉलम कर दिया, कुछ नया नहीं आ रहा, वही आपको करना है। पावर पॉइंट में कुछ नहीं, 3-4 लाइन लिखनी होती है, एक आध बोल्ड करना होता है, कैपिटल लेटर करने होते हैं, कुछ ये फॉन्ट बनाना होता है, बस बाउंड्री करनी होती है। तो कुछ भी नहीं आ रहा है, ज़्यादा होपलेस नहीं होना, बहुत छोटी सी चीज़ है, तो टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। और टाइपिंग का ध्यान रखना, अपने हाथ कैसे गर्म करके रखना है, ठीक है, और अच्छे से देखें।